आई एम डॉक्टर विजय भारद, एलर्जिस्ट, क्लिनिकल इम्यूनोलॉजिस्ट। अभी जैसे सर्दी जो होती रहती है, एलर्जी की सर्दी हो सकती है, तो हमेशा याद रखना है कि नाक को जो है, क्योंकि जो पोलन्स परागकण होते हैं वो काफ़ी लंबे से उड़ के आते हैं। वो अपने दरवाजे के थ्रू, खिड़की से भी, अपने घर में भी वो कॉर्नर्स में रहते हैं। दिन में जैसे धूप होती है तो वो सीलिंग की तरफ ऊपर चले जाते हैं, और बाद में जो है रात के टाइम में ठंडी की वजह से वो नीचे हमारे सांस हम जैसे लेते हैं ना, उसके लेवल पे आ जाते हैं। और इसलिए काफ़ी लोगों को मिडनाइट या सुबह सुबह ज़्यादा तकलीफ होती है। तो कभी भी अगर हमें ऐसा लगा कि कुछ हमारे नाक में